अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, आज अबू धाबी में बारिश हुई है, कड़कदार बारिश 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 बारिश। और अभी हम जा रहे हैं मेरी साइकिल ठीक करवाने। ये बारिश में सब कुछ नीचे हो रहा है। हाय हाय हाय, क्या ही मौसम है। और अभी हम पहुँचने वाले हैं रोड पे, सिग्नल पे। अभी हम अबू धाबी की रोड पे फिरना। मैं जी दोस्त हूँ। मेरा पीछे आगे गाड़ी तो है। क्या करते हैं शेफ? मसाजिद मस्जिद। पीछे आप खड़ी हैं। हर जगह पानी पानी है। ये पता पानी में से लग जाए ना, गाड़ी खराब होगी आदमी। मुझे बड़ा शौक है पानी में से लग जाने का। मौसम क्या हुआ है? बारिश बहुत ज्यादा हुई है। बहुत ज्यादा हुई है। हमारे पीछे एक गाड़ी है। गाड़ी बड़ी प्यारी है। पर सिग्नल पर सिग्नल। हो गया बेटा। ये तो गाड़ी की जगह। साइकिल साइकिल साइकिल। पापा मैं इधर से पहले हाँ फिर ना। यहाँ पे गाड़ी खराब नहीं हो गई। नहीं क्यों हुई है बाहर गाड़ियाँ खराब? बिल्डिंग्स ही बिल्डिंग्स। ब्लीडिंग ब्लीडिंग बिल्डिंग्स ब्लीडिंग किसे बोलते हैं? तो जी इतनी देर बाद मेरी साइकिल ठीक हो चुकी है और अभी मैं गाड़ी के अंदर आके बैठा हूँ। वो मेरे छोटे भाई की साइकिल ठीक हो रही है, अली की, यानी वो किसी अंकल की हो रही है। मेरी साइकिल मैं भी दिखाता हूँ। मेरी साइकिल खड़ी है।